अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू किचन विद नाज। आज हम आपके साथ मसाला चाय की रेसिपी शेयर करेंगे जो कि आजकल मौसम भी बहुत ज़्यादा खांसी वगैरह का है, उसके लिए बहुत अच्छी है, ज़रूर बनाइएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। है तो बहुत इजी रेसिपी लेकिन इसके फ़वाइद बहुत ज़्यादा हैं। मैंने लिया है ये पैन में हाफ कप पानी, इसको हम करेंगे बॉइलिंग पॉइंट पे। जब ये पहुंचेगा इसमें हम डालेंगे तकरीबन 1 टीस्पून अदरक बारीक इस तरह कटी हुई, या इसको आप हल्का सा कूट लें, वो डालेंगे। पानी में उबाल आना शुरू हो चुका है। तकरीबन मैंने ये लिया था 3/4 इंच का एक टुकड़ा अदरक का, उसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। इसे हम पानी में पकाएंगे। इसमें उबलते हुए में थोड़ी देर, जब तक कि इसका असर निकल आएगा। इसे तकरीबन हम 2 मिनट तक पकने देंगे अदरक को पानी में। फिर हम इसमें डालेंगे दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और लौंग। अदरक का जो असर है वो पानी में अच्छे से आ चुका है। अब हम इसमें डालेंगे ये 2 स्टिक्स दालचीनी, 1 बड़ी इलायची, 1 ये छोटी इलायची, इसको इस तरह खोल लेंगे और 2 लौंग इसमें डालेंगे। इसको 3-4 मिनट हम पकने देंगे ताकि इसका अच्छे से असर निकल आए। ये बहुत ज़्यादा अच्छा है गले की खराश के लिए, नज़ला जुकाम और खांसी के लिए। जैसे कि आजकल आप लोगों को पता है कि मौसम चेंज हो रहा है और हर बंदा जो भी है वो सीने की जकड़न और ये गला खराब इसी में है। तो बना के आप 1 कप इसका सुबह को पिए चाय का और 1 कप शाम को, तो इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत फ़ायदा होगा। मेडिसिन तो जो ले रहे हैं वो लेते रहें, साथ में ये 1 कप ले लें, इससे गले को काफ़ी आराम पहुँचेगा। जैसे कि गला दर्द होने लग जाता है तो इसको अच्छे से हम 2 मिनट तक मजीद पका लेंगे। फिर हम इसमें दूध ऐड करेंगे 2 कप, ताकि हमारा 2 कप चाय बन जाए। ये कहवा जो है बहुत अच्छे से तैयार हो चुका। अब हम इसमें डालेंगे चाय की पत्ती। मैं इसमें डाल रही हूँ 1 टीस्पून। अगर आप ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं बनाना चाहते तो आप कम कर सकते हैं, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हो आप 1 टीस्पून से ज़्यादा भी डाल सकते हैं। मैं चाय की पत्ती डाल रही हूँ, बस थोड़ा सा इसका कलर आ गया चाय की पत्ती का, तो हम इसमें दूध डाल देंगे। चाय का जो हमने चाय की पत्ती इसमें डाली थी उसका भी कलर आ चुका और अच्छे से पक चुका। अब हम इसमें डालेंगे 2 कप दूध, इसको अच्छे से पकने देंगे। देखिए चाय को अच्छे से उबाल आना शुरू हो चुका। अब इसे हम फेंट लेंगे। इसी तरह 2-3 मिनट तक इसको पका के तो फिर ये चाय तैयार है। फिर हम इसे स्टेन करके तो पी लेंगे। लीजिए मज़ेदार सी मसाला चाय जो है वो तैयार हो चुकी है। इसमें मैंने शक्कर या चीनी कोई चीज़ ऐड नहीं की है, या हस्बे जायका अपने जायके के हिसाब से जितनी आप चाहे ऐड कर लें। बेहतर है कि आप लोग शक्कर यूज़ करें चीनी की बजाय। बाकी अगर आप लोगों को हमारी रेसिपी पसंद आ रही है उन्हें लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और मेरे चैनल यूट्यूब चैनल किचन विद नाज को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के बटन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आप लोगों को मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन फौरी मिल सके। और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।